तो दोस्तों मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ आज एक न्यू ऐप का ऑनलाइन स्क्रिप्ट। तो आइए इसमें साइन अप कैसे करना है मैं आपको ये बताता हूँ दोस्तों। ओपन होने का कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नाम, पेटीएम वाला मोबाइल नंबर, रेफर कोड मेरा दे देना और पासपोर्ट कंफर्म पासपोर्ट देके रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपको ऑटोमेटिक ऐप में आप अंदर घुस जाएंगे। तो दोस्तों ऐप के अंदर आपको मैं ले चलता हूँ। ऐप में अंदर जाने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस है दोस्तों। यहाँ क्विज है, क्विज में देखते हैं 21 प्लस 60 देखिए इंप्रेशन सक्सेसफुल हो गया। तो मैं दोस्तों आपको इसका ऑनलाइन स्क्रिप्ट दिखाता हूँ दोस्तों। आपको दोस्तों देखिए ऑनलाइन स्क्रिप्ट यहाँ पर आपको इंटर वो ऐप का मोबाइल नंबर और पासपोर्ट और ईएमआई नंबर। तो ईएमआई नंबर कहाँ से मिलता है? तो दोस्तों आपको कैप है जिसमें जो ईएमआई नंबर मिलता है ये डिवाइस आईडी। ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, यहाँ से कॉपी कर लेना ईएमआई नंबर। ये ईएमआई नंबर डाल के और सबसे तरीके ईएमआई नंबर डाल के दोस्तों माफ़ कीजिएगा दोस्तों कुछ प्रॉब्लम हो गया था। तो आपको यहाँ पर मोबाइल ईएमआई नंबर पेस्ट करने के बाद आपको सब मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। देख सकते हैं दोस्तों मैंने आपका सामने एक क्विज़ कंप्लीट किया था जिससे मैंने मुझको 2 पैसा मिल गया दोस्तों। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करिए। जैसे आप 1 के 2 क्विज़ करेंगे तो 2 क्विज़ में क्लिक करना, और 1 क्विज़ करेंगे तो 1 क्विज़ में। तो फिलहाल मैं अभी 1 क्विज़ में क्लिक करके यहाँ सबमिट पर क्लिक करता हूँ दोस्तों। कंप्लीट हो रहा है दोस्तों, 1 कंप्लीट हुआ, 2 कंप्लीट हुआ। तो मैं ये पूरा कंप्लीट करके आपको दिखाता हूँ दोस्तों। फिलहाल दोस्तों मेरे पास अभी टाइम नहीं है तो दोस्तों इसलिए मैं दोस्तों आप कर लेना दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों आपको मैंने 4 इंप्रेशन वहाँ से कंप्लीट करके दिखाया था दोस्तों। छठा हो गया तो दोस्तों बस इसी तरह आप वहाँ से बी पास करके इंप्रेशन कंप्लीट कर सकते हैं दोस्तों। आपको रिडीम कहाँ से लगाना है मैं आपको ये बताता हूँ दोस्तों। रिडीम लगाने के लिए आपको रिडीम वाले पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको पेटीएम नंबर और अमाउंट डाल के रिडीम पर क्लिक करना। 10 रुपये होते ही आपको पेटीएम में मिल जाएगा दोस्तों। और यहाँ अपना टीम देख सकते हैं दोस्तों, इनवाइट कर सकते हैं, रेटिंग दे सकते हैं, वॉलेट देख सकते हैं। वॉलेट में देख सकते हैं दोस्तों मेरा अभी 12 पैसा है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों मेरे चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो। इससे ये हो मैं जब भी कोई ऐप का ऑनलाइन स्क्रिप्ट लिखा उसका अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाए। देख सकते हैं मैंने दोस्तों आपको आपके लिए बहुत सारा ऑनलाइन स्क्रिप्ट लिखा हूँ दोस्तों। मैं 3-4 ऐप का ऐप डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और ये ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। 3-4 ऐप है दोस्तों। पर का 10 रुपये दे रहा है और 100 रुपये होने पर पेटीएम दे रहा है दोस्तों। डाउनलोड कर लेना और खूब सारा पेटीएम अर्निंग करना दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों।